दोस्तों, कभी कभी रात की खामोशी ऐसे राज सुना देती है जो दिन के शोर में कभी सुनाई नहीं देते। उस रात भी कुछ ऐसा ही हुआ। तो दोस्तों, आज की कहानी काफ़ी दिलचस्प और मज़ेदार होने वाली है। तो वीडियो को आखिरी तक देखो और चैनल को सब्सक्राइब करो। रात के करीब 10:30 बजे का समय था। घर में लगभग सभी लोग सो चुके थे। मैं अपने कमरे में लेटा हुआ मोबाइल देख रहा था। तभी भाभी के कमरे से रोमांटिक मूवी की हल्की आवाज़ मेरे कमरे तक आने लगी। डायलॉग और धीमा संगीत रात की खामोशी में मुझे साफ सुनाई दे रहा था। भाभी अपने कमरे में रात को रोमांटिक मूवी देख रही थी और उसके डायलॉग जैसे घर के शांत माहौल में एकदम उभर कर गूंज रहे थे। मैं कुछ देर तक वैसे ही सुनता रहा। मुझे लगा शायद भाभी को नींद नहीं आ रही होगी, इसलिए वे टाइम पास करने के लिए मूवी देख रही होंगी। मेरे बड़े भाई शहर में बाहर काम करते थे और अक्सर कई कई दिनों तक घर नहीं आ पाते थे। भाभी पूरे दिन घर का काम संभालती, सबका ख्याल रखती और शाम होते होते वो बहुत ज़्यादा थक जाती थीं। लेकिन उस रात शायद उनका मन थोड़ा अकेला महसूस कर रहा था, इसलिए वे मूवी देखकर अपना मन बहला रही थी। थोड़ी देर बाद मैं पानी लेने के लिए रसोई की तरफ गया। लौटते समय भाभी के कमरे का दरवाज़ा आधा खुला हुआ था और अंदर टीवी की हल्की रोशनी दिखाई दे रही थी। मैंने धीरे से दरवाजे पर दस्तक दी और कहा, भाभी आप अभी तक सोई नहीं? तो भाभी ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया, अरे बस थोड़ी देर मूवी देख रही थी, नींद नहीं आ रही थी इसलिए। तो मैंने कहा, लगता है मूवी काफ़ी अच्छी है, आवाज़ मेरे कमरों तक आ रही है। तो भाभी ने हल्के से हंसी और बोली, हाँ, पुरानी रोमांटिक फिल्म है, ऐसे ही देख रही हूँ, मना जिससे हल्का हो जाए। तो मैंने कहा, अच्छा भाभी, कभी कभी अपने लिए भी समय निकालना चाहिए, पूरे दिन तो आप सभी के लिए लगी रहती हो। तो मेरी बात सुनकर भाभी कुछ पल के लिए चुप हो गईं, फिर बोली, सही कह रहे हो, कभी कभी छोटी छोटी चीज़ें भी मन को खुश कर देती हैं। मैंने उनसे कहा कि वो आराम से मूवी देखें और ज़्यादा देर तक जागें नहीं। फिर मैं अपने कमरे में वापस आ गया। अपने कमरे में आकर मैं सोचने लगा कि हम अक्सर घर के उन लोगों को हल्के में ले लेते हैं जो हर दिन चुपचाप हमारी खुशियों के लिए मेहनत करते हैं। भाभी उन्हीं लोगों में से एक थी जो हमेशा मुस्कुराकर घर को संभालती थी, लेकिन उनकी अपनी भी भावनाएं और अकेलेपन के पल होते होंगे। कुछ देर बाद मूवी की आवाज़ धीरे धीरे बंद हो गई। शायद भाभी ने टीवी बंद करके सोने का फैसला कर लिया था। घर की फिर से पूरी तरह शांत हो गया। उस रात मुझे एक छोटी सी बात समझ में आई कि कभी कभी किसी अपने का हाल पूछ लेना भी उनके लिए बहुत बड़ी बात होती है। और शायद उस छोटी सी बातचीत ने उस रात भाभी के चेहरे की सच्ची मुस्कान ला दी थी।